एवीपी नियूस के स्टिंग ऑपरेशन में जिन प्रत्याशियों के नाम सामने आये थे उनका खुलासा हुआ था उनमें एक नाम है लोग पार्टी के प्रत्याशी का सतुन्य सिंग इनका नाम है और यह इनका परचा इस वक्त मेरे साथ में है इसमें आप देख सकते हैं कि उनके मुद्दें वह डिटेल से दिये हुए है साथ इसाथ जो इनका चुनाव चिन्न है वह बक्सा है सत्युन्य सिंग मेरे साथ मौजूद है सतुन्य जी एवीपी नियूस के स्टिंग ऑपरेशन में आप साफ तोर पर यह कहते हुए नजर आये हैं कि आपके जो समर्थक है जो आपके वोट है वह फलानी पार्टी के लिए हम डाइवर्ट करा देंगे यह क्यों हुआ ऐसा ने किसे हमारे जो समर्थक हैं वह किसी से कोई बात नहीं कि आपका तो इस्टिंग ऑपरेशन वीडियो में चला है में अर्थन के बारे में ठीक है यह चुनाव घोसला के पूर्व जब आचार संग्ता नहीं लेगे थी उसके पूर्व यह हुआ था कि हम विकास करेंगे तो इन्हों ने विकास नहीं किया और मेरी मुख जो मांगे थी वह इवाओं के लिए खेल मैदान शिचाई विवरस्ता यह मुख हमारी दो मांगे थी और इसी पर हम सुरू उपरेशन हुआ तो पिछले हफ्ते हुआ है नहीं यह कहीं से जो है फेक न्यूज रही होगी मेरे द्वारा नहीं सारी तारीक समय सब लिक कराता है पूरा डूरेशन लिक आता आपका चेहरा उसमें आपकी आबाद उसमें नहीं तो अपना चूपके से कोई आपस में जैस प्रतार के माध्यम से हमारी बात हुए आपने आपने ये बात कहा ने पैसों की दूबात हुए उसमें पहले आपने का नहर बनाया जाए और विकासकार की जाए लेकिन वह बात पिर आ गई इंडियूजल पर कि अगर इतना पैसा दे दिये जाए तो हम इतने बोट जो है वह पार्टी में डाइवर्ट कर देंगा उन्होंने हम से पूछा कीतने आपके पास है तो हमें आप मेरे पास जो है 15-20,000 अट है लेकिन मैं डाइवर्ट नहीं करूँगा वह साफ तो पर सुनिया सकती ना वो इस्तिंग ऑपरेशन देखा नहीं हमने नहीं देखा नहीं देख यह चुना घोसरा के पूर्वे शे लगभग समझे की 2017 से हमारी बाते चाहिजो पार्टी के समर्था का है कि हमें विकास चाहिए और विकास किसी ने किया नहीं इसलिए हम चारों दलों के विरोज में हम खड़े हैं और सद्यों विरोज करते नहीं चारों दल का जो इस्तिं प्रसारित हुआ है वेस्तिंग ऑपरेचन दिखाया उसमें साफतोर पर आप यह बात तो कर रहे हैं पहले आपने का कि नहर बनवाए जाए कि स्टेडियम बनवाए जाए लेकिन बाद में दो बाते किनारे हो गई बाद में यह हुआ कि यह बोटों के बदले यह पैसा हमको इस प्रकार की कोई बात ही नहीं हुए कैमरामन फैसल के साथ संजेत्रि पाठी एबीपी न्यूज अमेठी झाल झाल